नमस्कार एटा फर्स्ट वीडियो जो मैंने कटाकटी देखी जापर रेसिपीटी कौन कमेंट रे लिखि दिंतु आउ जदि मो किसी सजेशन अच्छी ताहा मते कमेंट माध्यम जापर चलो तो रेसिपी उपर फोकस करवा। सो प्रथम किसी पियाज कंचा लंका भृषंग पतर को काटि दिंतु बेसन रे किसी लुण हलदी आ किसी सोडा मिक्स करके से पियाज भृषंग पतर को ऐड करंतु आ गोले गोटे बैटर प्रस्तुत करंतु। गरम तेल मीडियम टू हाई फ्लेम छाणी दिंतु भलरे ऊपर किसी कंचा लंका आ भृषंग पत्र छाणिक ऐड करेंगे आ रेडी होगा आपंकर वर्षा दिनिया फेवरेट इवनिंग स्नैक पकोड़ी।